एक बार जंगल में एक रोबोट हाथी रहता था। उसके अंदर एक खास पावर थी। वो किसी भी जानवर की आवाज निकाल सकता था। एक दिन जंगल में जोर का धुआं फैल गया और सारे जानवर डर गए। रोबोट हाथी ने तुरंत अपनी पावर का इस्तेमाल किया। सबसे पहले उसने शेर की दहाड़ निकाली ताकि दूर के जानवर सतर्क हो जाएं। फिर उसने चिड़ियों की मीठी आवाज निकाली ताकि सबका डर कम हो, और आखिर में उसने जोर से ट्रम्पेट बजाकर सभी जानवरों को एक जगह इकट्ठा कर लिया। सभी जानवर सुरक्षित जगह पहुंच गए और रोबोट हाथी को हीरो मान लिया।